जय सिया राम। प्रिय दर्शकों, सच्चा साथी ऑलराउंडर चैनल के माध्यम से आज हम आपको बताएंगे सुख दुख, शुभ और अशुभ लक्षणों को व्यक्ति कैसे प्राप्त होता है। किंतु दर्शकों से निवेदन है कि इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक देखें और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और आपके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। जीवन के प्रत्येक भोग में शुभ और अशुभ कर्म ही कारण हैं। पुण्य कर्म से जीव सुख भोगता है और पाप कर्म से दुख का अनुभव करता है। जिस प्रकार किसान अपने खेत में जैसा बीज बोता है वैसा ही फल उसे प्राप्त होता है, इसी प्रकार जैसा कर्म किया जाता है वैसा ही फल का उपभोग किया जाता है। इस शरीर के विनाश का कारण भी कर्म ही है, अन्यथा इस शरीर का कोई विनाश कर नहीं सकता। हम सब लोग कर्म के अधीन ही हैं। संसार में कर्म ही जीवों की संतान है, कर्म ही उनके बंधु बांधव हैं, कर्म ही उनके सखा हैं, कर्म ही उनके मित्र हैं और कर्म ही उनके शत्रु हैं। तथा कर्म ही यहाँ पुरुष को सुख दुख में प्रवृत्त करते हैं। जैसे किसान को उसके प्रयत्न के अनुसार खेती का फल प्राप्त होता है, उसी प्रकार पूर्व जन्म का किया हुआ कर्म ही कर्ता को मिलता है। जीव अपने कर्मों के अनुसार ही देवता, मनुष्य, पशु, पक्षी और स्थावर योनियों में जन्म लेता है तथा उन योनियों में वह सदा अपने किए हुए कर्म को ही भोगता है। दुख और सुख दोनों अपने ही किए हुए कर्मों के फल हैं। जीव गर्भ की शैया पर सोकर पूर्व शरीर के किए हुए शुभाशुभ कर्मों का फल भोगता है। पृथ्वी पर कोई भी पुरुष ऐसा नहीं है जो पूर्व जन्म के किए हुए कर्म को अन्यथा कर सके। सभी जीव अपने कमाए हुए सुख दुख को ही भोगते हैं। भोग के बिना किए हुए कर्म का नाश नहीं हो सकता। पूर्व जन्म के बंधन स्वरूप कर्म को कौन मेट सकता है। विषय एक प्रकार के विघ्न हैं, जरा आदि अवस्थाएं उपद्रव हैं। ये पूर्व जन्म के कर्मों से पीड़ित मनुष्य को पुनः पुनः पीड़ा पहुंचाते हैं, जिसको जहां भी सुख या दुख भोगना होता है देव उसे बलपूर्वक वहां पहुंचा देता है। जीव कर्मों से बंधा रहता है। प्रारब्ध के बारे में तो सभी जानते हैं, शास्त्रों में उल्लेख भी है, प्रारब्ध पहले बना बाद में बना शरीर।
और इसी प्रारब्ध को ही जीवों के सुख दुख का उत्पादक बताया गया है। जय सिया राम। प्रिय दर्शकों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। जय सिया राम।